रहा था तभी मेरे सामने से एक बुलेट गुजरी। उसकी आवाज़ मुझे बहुत अच्छी लगी तो मैं घर आके सोचने लगा कि मैं भी अपनी बाइक की आवाज़ को बुलेट जैसा कैसा करूं। उसी वक्त मेरे दिमाग में आया है प्लान, आइए अपनी बाइक की आवाज़ को करते हैं बुलेट जैसा। हमने ले लिया है कैन, उसके ऊपर से काट लिया कुछ इस तरीके से। आइए सेट करते हैं इसको अपनी बाइक में। जब तक मैं इसको बाइक में लगा रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसकी आवाज़ सुन के अभी आपको मज़ा आ जाएगा। चलिए अपनी बाइक को करते हैं अब स्टार्ट। गाइज, इसको लगाने से तो हमारी बाइक की आवाज़ सच में बुलेट जैसी हो गई है। अब मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।